न्यूट्रेला फूड तक में स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपकी शेफ सगुना। कितना अच्छा हो अगर आपको आपके खाने में स्वाद के साथ मिल जाए सेहत का तड़का भी। इसी कड़ी में आज की हमारी डिश है घिया सोया टिक्की। तो सबसे पहले हम लेंगे एक बोल के अंदर कसी हुई घिया एंड बस इंश्योर कर लीजिएगा कि जब आप घिया को कसें तो उसके बाद आप उसका पानी अच्छे से ड्रेन आउट कर दें, क्योंकि अगर उसके अंदर पानी रह जाएगा तो फिर टिक्की जो है वो फट सकती है। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे ओट्स जो कि एक बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट है और ऑलमोस्ट सभी के घर में आजकल आसानी से मिल जाता है। और साथ ही में हम इसमें ऐड कर रहे हैं न्यूट्रेला के प्री कुक्ड सोया ग्रैनुअल्स, जो कि हमारी इस रेसिपी को एक हेल्दी ट्विस्ट देगा। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्रोटीन कंटेंट काफ़ी हाई हो जाता है अगर हम इसके अंदर डाल देते हैं सोया ग्रैनुअल्स। और इस टिक्की को टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करते हैं कुछ मसाले। मेरे पास यहाँ पर है बारीक कटी हरी मिर्च, ये हम इसके अंदर डाल देते हैं। साथ ही में मैं इस्तेमाल कर रही हूँ नमक स्वाद अनुसार। उसके अलावा मेरे पास है धनिया पाउडर, आमचूर, थोड़ा मैं ज़्यादा रखूंगी इसमें आमचूर। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ चाट मसाला, इसको चटपटा बनाने के लिए। और मेरे पास है लाल मिर्च पाउडर। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हरा धनिया। आप चाहें तो इसमें लहसुन और अदरक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फिलहाल मैंने इसमें वो नहीं डाला है, बट अगर आप चाहें तो इसके अंदर आप वो ऐड ऑन कर सकते हैं। और अब इन सभी मसालों को हम इन तीनों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसके अंदर किसी और चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है। ओट्स, घिया कद्दूकस की हुई और उसके अलावा न्यूट्रेला के प्री कुक्ड सोया ग्रैनुअल्स। तो ये मिक्सचर यहाँ बनके तैयार है और अब हमें इसको देना है टिक्की का फॉर्म। कुछ इस तरीके से आप बड़ी बॉल्स अपने हाथ में पहले ऐसे बनाइए और बस उसको हल्का सा प्रेस करके ये एक गोल टिक्की की शेप में आसानी से आ जाएगी। जो ओट्स हमने इसके अंदर डाले हैं वो एक तरीके से बाइंडिंग एजेंट का काम करेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि ये एक बिल्कुल हेल्दी डिश बनके तैयार हो तो इसमें आपको कुछ और ऐड ऑन करने की ज़रूरत नहीं है बाइंडिंग के लिए। तो यहाँ पे टिक्की हमने बना के तैयार कर ली है। इसको हम करेंगे शैलो फ्राई, और शैलो फ्राई करने के लिए मैं इस्तेमाल करूँगी न्यूट्रेला रिफाइंड सोयाबीन ऑयल का। पैन मैंने पहले से ही यहाँ पे रख दिया था गैस के ऊपर। थोड़ा सा तेल हम इसके ऊपर डालेंगे और तेल को हल्का सा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। और जैसे ही तेल हल्का गर्म हो जाए उसके बाद एक एक करके हम इन टिक्कियों को इस पैन के ऊपर डालते हैं। तो ये टिक्की यहाँ बनके तैयार हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही क्रिस्पी इसका टेक्सचर यहाँ पर आया है। तो चलिए जल्दी से हम इसको प्लेट कर लेते हैं। और इस टिक्की को आप सुबह नाश्ते में खा सकते हैं या फिर शाम की चाय के साथ ले सकते हैं। पुदीने की चटनी हो या फिर हो टोमेटो केचप, दोनों के साथ ही इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा आपको आएगा। तो लीजिए, बहुत ही हेल्दी डिश यहाँ पे बनके तैयार है। ये ना सिर्फ आपकी टेस्ट बड्स को बल्कि आपकी सेहत को भी सूट करेगी। ऐसी इंटरेस्टिंग और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए न्यूट्रेला फूड तक को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए।